बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और इस वक्त मैं मौजूद हूं मीडिया टाउन राउंड अबाउट पर, जहां पर हमने अल अज़म ट्रस्ट के ज़ेर-ए-तमाम कैंप काम किया है। फ्लड फैक्ट्रीज़ जो हैं उनके लिए ये कैंप लगाया गया था। तकरीबन आज 4 से 5 रोज़ हो चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह एक सेटिस्फाइड है हम कि हमने एक ख़ास जो मकदार थी, जो हमारा टारगेट इनिशियल टारगेट था, वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने हासिल कर लिया है। और तकरीबन कोई 100 फैमिलीज़ के लिए जो राशन बैग हैं वो तैयार करने का प्रोसेस जो है इस वक्त वो शुरू किया गया है। ये सारी बात करने का मकसद ये है कि ये दोस्त हैं, सारे हमारे मीडिया टाउन के रेजिडेंट्स हैं और इसके अलावा जो दीगर दोस्त हैं जिनसे हमने रब्ता किया, हमारे साथ लोग रब्ता कर रहे हैं तो इसके लिए डोनेशन दे रहे हैं। और पाकिस्तान में और बैरून मुल्क से जो दोस्त हैं वो डोनेशन भेज रहे हैं। और ये चूँकि पाकिस्तान पर मुल्क में इस वक्त एक कैलेमिटी है, आफत की सूरत हाल है और जो सैलाब की तबाहकारियाँ हैं जैसे कि वो ख़त्म नहीं हुई, अभी मुसलसल चल रही हैं। लोग जो हैं इस वक्त बहुत बड़ी तादाद में मुतासर हैं और ये नहीं है कि वो सिर्फ फ्लड आया, पानी आया और वो चला गया और उसके बाद जो है उनकी रिहेबिलिटेशन का प्रोसेस जो है ये बहुत तवील है। बहरहाल हमने मीडिया टाउन में एक छोटा सा ये जो है अपना हिस्सा डालने की कोशिश की है और ये अल अज़म ट्रस्ट के ज़ेर-ए-तमाम हमने कैंप कायम किया है। और हम हमारे दोस्त एजाज चीमा साहब, अल अज़म ट्रस्ट जो है इसके रूहे रवां हैं और इसके साथ हमारे सजाद अज़हर साहब हैं, सजाद साहब के साथ सरफराज चीमा साहब और इसके साथ हमारे इनायतुल्लाह कालू साहब, जनाब चौधरी मानुल्लाह चीमा साहब और इसके साथ अहमद अब्दुल्ला शेख साहब और वसीम जैदी साहब, तारमान ताहिर साहब, हामिद हबीब साहब बैठे हैं, ज़फ़र भुट्टा साहब हैं और इसके अलावा बहुत सारे दोस्त जो हैं इस वक्त हमारे अभी मौजूद नहीं हैं। और ये एक छोटा सा एक वीडियो पैगाम जो है ये देने का मकसद ये है कि मीडिया टाउन में हमने जो कैंप है ये कोई इंशाअल्लाह ताला कल शाम तक यहाँ पर इनिशियली पहला जो फेज़ है इसका मुकम्मल करेंगे और परसों जो है ये सामान जो लेकर जाएंगे। और जाज चीमा साहब मेरे दोस्त जो हैं ये चूँकि वो उनके ज़ेरे तमाम जो अल अज़म ट्रस्ट है ये थोड़ा सा बताएंगे पैकेज के हवाले से कि इसमें है। चीमा साहब बताइए। हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो साहब बहुत शुक्रिया। देखिए जी, हर बंदे को इस टाइम एहसास है कि हमारे बहन भाई जो है ना वो सैलाब में बहुत ज़्यादा मुतासर हुए हैं, उनके वो जमा पूंजी लुट गई हैं, जो हमारे जो उधर फसलें हैं वो तबाह हो गई हैं। तो ये हर बंदा, मैं समझता हूँ चाहे पाकिस्तान में है या बैरून मुल्क है, वो इस चीज़ को एहसास करते हुए हर बंदा अपना कोई हिस्सा डाल रहा है। तो 100% तो इंसान दूसरे इंसान की ज़रूरियात नहीं पूरी कर सकता, जितनी भी कोशिश कर ली जाए। ये अल्लाह ताला की ज़ात ही है जो हर बंदे को नवाजती है और उनको ज़रूरियात उनकी पूरी करती है। और अगर ये कुदरत की तरफ से ये आफत है तो अल्लाह ताला की ज़ात ही उन लोगों की बहाली में भी उनकी इंशाल्लाह वो मदद फरमाएंगे और वो इस मुसीबत से निकलेंगे। तो ये चीज़ हमने थोड़ा सा एक अपना हिस्सा डाला है। तो ये इतना बड़ा पैकेज हम ये तो नहीं कह सकते कि ये मतलब जो 100 फैमिली को हमने टारगेट किया है कि वो उनकी वो महीनों भर की ये जो है ना वो ज़रूरत पूरी हो गई है। लेकिन हमने इब्तदाई तौर पर एक माकूल सा पैकेज जो है ना वो तैयार किया है, जिसमें हमने 5 किलो चावल, कोई 5 किलो आटा, चीनी, घी और मसाला जात और जो भी किचन की ज़रूरियात है रोज़मर्रा की, तो वो हमने उसमें पूरा किया है। तो उसमें हमारे दोस्तों ने बिल्कुल बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। तो ये अब हमारा अब चौथा रोज़ है, 5वां। तो हमने जो टारगेट एक इब्तदाई जो सेट किया था अल्हम्दुलिल्लाह वो हम बहसन तरीके से जो है ना वो पूरा कर लिया है। यह उसमें सारे जो है ना वो डेली बेसिस पे लोग आके तो इसमें हिस्सा डाल रहे हैं। तो जिस तरह आज अहमद अब्दुल्ला साहब यहाँ पे तशरीफ़ फरमा हैं, तो हम यहाँ पे इस चीज़ को हम फाइनल टच दे रहे हैं। तो कल या परसों हम चाहेंगे कि हम फील्ड में जाके तो जो फैमिलियों को जो ना वो डिलीवर करें। बहुत शुक्रिया जी चिमा साहब, शुक्रिया। अच्छा, ये चिमा साहब ने बात की, हमारे दोस्त सारे मौजूद हैं, फ़र्दन इससे गुफ्तगू करते हैं। और पहली दफ़ा ये नौजवान जो है हमारे साथ अहमद अब्दुल्ला शेख जो हैं, ये शेख महबूब लाई हमारे मीडिया टाउन के रेजिडेंट हैं, बहुत अच्छे दोस्त हैं, ये तशरीफ़ लाए हैं और इन्होंने बड़ा ज़बरदस्त हमारे साथ तावन
किया है। मैं ज़ाती तौर पर अपने तमाम दोस्तों की जानिब से इनका मशकूर हूँ। और बात करते हैं जी अब्दुल्ला साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अहमद अब्दुल्ला, अंकल ने मेरा तारुफ कराया है। और जैसे अंकल ने कहा है कि पाकिस्तान इस वक्त नेचुरल कैलेमिटीज़, डिज़ास्टर्स की लपेट में है, और हमारे हम वतन जितने बहन भाई जी सारे इस वक्त जो है वो आफत ज़दा हैं, उनको हमारी ज़रूरत है, हमें उनको सपोर्ट करना है, उनके साथ खड़े होना है। और स्पेशली मैं नौजवानों के लिए ये मैसेज है जो कि मेरे एज फेलोज़ और मेरी तरह ही नौजवान, आई एम ओनली 20 ईयर्स ओल्ड, तो उनके लिए है कि आप अपनी पॉकेट मनीज़, अपनी सेविंग्स और अपनी लग्जरीज़ और आपकी जो आउटिंग्स हैं उनको थोड़ा सा टेम्परेरली आप कम करें और आप कंट्रीब्यूट करें। बेशक 100 रुपया ही आप करें तो वो भी ज़रूरत का है। कतरा कतरा बनकर ही एक समुंदर बनता है। जी तो बाकी रैप अप करने में यही है कि जज्बे और यूनिटी के साथ ही कौमें इन मुश्किलात से निकलती हैं और अपने पैरों पे वापस खड़ी होती हैं। थैंक यू। ज़बरदस्त अब्दुल्ला, बहुत शुक्रिया। और ये मैं थोड़ा सा डिस्कस करता चलूँ कि यकीन माने आज वो हम देख रहे थे कि 500 रुपया छोटा हमारा ये लेके आया, और मैंने पूछा, मैंने कहा ये किधर से आए हैं। 500 की डोनेशन थी, और मैंने कहा जो हमारे घर में वो खातून काम करती है ना, उसने ये 500 रुपया भेजा। उसने कहा जी कि मैं इस जो कार खैर है, नोबल काज है, इसमें अपना हिस्सा ज़रूर डालना चाहती हूँ। तो ये जज्बा है। छोटे बच्चे यहाँ पर आए, उन्होंने पैसे दिए, उन्होंने अपने डोनेशंस दी। इसके अलावा फैमिलीज़ यहाँ पर आई, और सिर्फ ये नहीं, बहुत सारे लोगों ने अपने घरों से वो जो उनके कपड़े थे, मलबूसात थे, वो फराहम किए। इसके अलावा बड़ी चीज़ें थी। वसीम ज़ैदी साहब हमारे जो रेजिडेंट हैं मीडिया टाउन के, उनसे बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मुझे 1-2 रोज़ पहले मालूम हुआ और जान के बहुत ही खुशी हुई कि जहाँ मेरी रहायश है मीडिया टाउन में, वैसे तो पिंडी इस्लामाबाद में चलते फिरते मैं बेशुमार जगहों पे मैं इस किस्म के कैंप लगे हुए देख रहा था, और लेकिन मुझे यहाँ का मालूम हुआ तो बहुत ही खुशी हुई। और कौमों की ज़िंदगी और कौमों के जज्बों का इम्तिहान इसी तरह के मौके पर होता है जब उन पर आजमाइश आती है। या तो थैंक यू, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। ताहिर साहब के ज़रा हैंड ओवर कीजिएगा माइक। और ताहिर साहब का बड़ा ज़बरदस्त किरदार है इस कैंप को कायम करने में, इसको लेकर चलने में। हमारे सीनियर हैं, भाई हैं। ताहिर साहब क्या कहेंगे? ये एक बहुत बड़ा स्टेप है। खुसूसन ये एक एहसास का नाम है कि जब एक हमारे भाई जो सैलाब में घिरे हुए हैं और सैलाब की तबाहकारियों का शिकार हैं, उस वक्त इस एहसास का पैदा करना और इस एहसास का होना, यही सबसे बड़ी कामयाबी है। ये जो राशन, ये इनकी बहुत एफ़र्ट्स हैं, और इंशाल्लाह जो इन्होंने पैकेज बनाया है वो मेरे ख़्याल में कम से कम 15-20 दिन के लिए काफ़ी होगा। इसमें चावल हैं, इसमें घी है, इसमें आटा है, इसमें चीनी है, इसमें साबुन है, तमाम ज़रूरियात हैं। और मेरी दुआ है कि जिन लोगों ने ताउन किया है, अल्लाह पाक उनकी इस कुर्बानी को, इस अतिया को, इस इमदाद को अपनी बारगाह में कबूल फरमाएँ। आमीन। शुक्रिया। पास ऑन कीजिएगा। बात करते हैं हमारे टाउन की एक जानी पहचानी शख्सियत, हमारे बड़े भाई चौधरी मानुल्लाह चीमा साहब से, और एफटान मरकज़ जो कमेटी है वहाँ के ये साबिक चेयरमैन भी हैं। और इनका बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तो पहला जी चौधरी जाज चीमा साहब, चौधरी तारिक इकबाल नायतुल्लाह कालू साहब, सजाद अदर सानू मुबारकबाद पेश करने कि जिन्हों ने कैंप लाया। तो अलहमदुलिल्लाह ये एहसास का ना है, जिवें तौर मंतार साहब कर सुना ये एहसास का ना है। वो साढ़े भैन भरा ने जेह्ड़े इस टाइम मुसीबत दे वक्त इस टाइम मुसीबत आई उन्होंने उत्ते, तो अलहमदुलिल्लाह सारे जाज साहब, तारक साहब, तुहानू बहुत मुबारक होवे। माशाअल्लाह वेखो तुसीं कह रहे हो 15-20 दिन का राशन फी फैमिली वास्ते असीं भेज रहे हैं। अल्लाह ताला तुहाडा कबूल करे सर। आमीन। अल्लाह शुक्रिया भाजी। जी, चौधरी नायतुल्लाह कालू साहब साथ बैठे हुए हैं, और कालू साहब हमारे बड़े ज़बरदस्त, हमारे बड़े भाई, इनका बड़ा ज़बरदस्त जो किरदार है इस फंड रेजिंग में। कालू साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सबको मुबारकी पेश कर सकता हूँ और आपकी हिम्मत को सलाम कि आप गर्मी में यहाँ बैठे रहे, पूरा दिन बैठे रहे, अपने काम काज छोड़ के इस अच्छे काज के लिए बैठे रहे। अल्लाह ताला आपकी नेकी कबूल करे।
आमीन। सरफराज चीमा साहब साथ बैठे हैं। सरफराज चीमा साहब, उन्होंने कैंप को बड़ा टाइम दिया है। चीमा साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारिक इकबाल चौधरी साहब, एजाज चीमा साहब, सजाद अज़हर साहब, मुस्तफ़ा सफदर बेग साहब ने ये इनिशिएटिव लिया कि हम सैलाब मुतासरीन के लिए फ़ंड रेजिंग के लिए कैंप लगाएं। तो ये एक बहुत बड़ा काम है। अल्लाह पाक आपको इसकी जज़ा दे और इसको चार चांद लगाए चौधरी इनायतुल्लाह कालू साहब ने, अमानुल्लाह चीमा साहब ने। और मैं इवन यहाँ पे ये भी कहूँगा कि कमेटी ने भी, मीडिया टाउन की जो कमेटी, मैनेजमेंट कमेटी है, उसने भी पॉजिटिव रोल अदा किया और आप लोगों को फैसिलिटेट किया। और मीडिया टाउन के लोगों ने, रेजिडेंट्स ने जिस वलवले से, जिस जज्बे से आप लोगों के साथ कोऑपरेट किया, वो भी लायक तहसीन है। अल्लाह पाक इन लोगों को भी इसका अजर दे और जिस काज को, जिस मिशन को आप लेके चले हैं, अल्लाह पाक आपको भी कामयाब करे। अल्लाह पाक इसी तरह आप लोगों को आगे भी मुश्किल वक्त में अपने दोस्तों, बहनों, भाइयों का ख्याल रखने की तौफीक दे। आमीन। बहुत शुक्रिया जी। जी, सजाद अज़हर साहब। सजाद अज़हर साहब से बात करते हैं। सजाद साहब। मैं समझता हूँ कि मीडिया टाउन के रहायशियों का अल अज़म ट्रस्ट पे और हम दोस्तों सब पे जो है वो एतमाद का इजहार है कि हमने एक अपनी बसात के मुताबिक एक कोशिश की है। बाकी देखें कि जो ये अल्लाह ताला ही अजर देता है। और ये उस्मान चीमा साहब, सीनियर जर्नलिस्ट उस्मान चीमा साहब हमारे साथ शाना बिशाना यहाँ पर खड़े रहे। अस्सलाम वालेकुम। ये जो इनिशिएटिव लिया है अल अज़म ट्रस्ट की तरफ से, एजाज चीमा साहब ने, बाकी दोस्तों ने, तारिक इकबाल चौधरी साहब ने, सरफराज साहब ने, अमानुल्लाह चीमा साहब ने, मैं इसको एक अच्छा इकदाम इस तरह समझता हूँ कि हर बंदा घर बैठा सोचता है, जब कोई बंदा मुश्किल में होता है लोग सोचते हैं हम मदद करेंगे, लेकिन इनिशिएटिव लेना एक बहुत बड़ी चीज़ है कि मतलब जो भी आपके जहन में आ रहा होता है उसको एक प्रैक्टिकल शेप देना, कोई स्टेप लेना, किसी काम को शुरू करना, तो फिर लोग साथ मिलते चले आते हैं। तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त इक़दाम है और सारे जो दोस्त हैं उन्होंने अपना जो भी जिस तरीके से कंट्रीब्यूशन कर सकते थे उन्होंने कंट्रीब्यूट किया है। बात करेंगे, हमारे दोस्त यहाँ पर मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट ज़फ़र भुट्टा साहब। अच्छा, वैसे एज ए जर्नलिस्ट तो हमारी ज़िंदगी आपको पता है बड़ी हर वक्त टेंशन ही टेंशन होती है। तो ये हमारे पूरे करियर में एक फर्स्ट टाइम ऐसा एक्सपीरियंस हुआ जिसमें हमने इस मतलब हमने खुद से ये इनिशिएटिव लिया जिसमें यानी दिली तस्कीन हुई कि इस तरह के काम होने चाहिए। और मेरे ख्याल में मीडिया टाउन के तारीख़ में हमें जितना अर्सा यहाँ पे हुआ है, तो आप लोग ये इनिशिएटिव इस तरह का लिया है, तो ये एक अच्छा इनिशिएटिव है और इसको चलना चाहिए। जी, थैंक यू। हामिद हबीब साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। कैंप में हमारी अक्सर रहनुमाई फरमाते रहते हैं। जी हामिद साहब। बहुत शुक्रिया जी। तारक चौधरी साहब और चीमा साहब, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। अल्लाह अज़म का जो जज्बा है मैं समझता हूँ वो बहुत काबिल सताइश है और हमारी कम्युनिटी के लिए भी ये मैं समझता हूँ कि काबिल फ़ख्र जो है, वो काबिल तकलीद जो इक़दाम जो है वो चीमा साहब ने किया है और बाकी दोस्तों को भी इस तरफ जो है तवज्जो देनी चाहिए। ये थे हमारे साथ दोस्त हमारे, और बड़ा ज़बरदस्त आपका किरदार रहा जी। ये इस अल अज़म ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम जो ये कैंप कायम किया है, छोटी सी कावश है और इंशाल्लाह ताला इसको आगे लेकर चलेंगे। किस तरह लेकर चलेंगे ये अभी चीमा साहब के साथ, अपने बाकी दोस्तों के साथ ये बैठकर हम इसका कोई लाया अमल तय करेंगे। बहरहाल वो कल अभी हमारा कैंप कायम है और जो ये एक हमने छोटा सा बैग तैयार किया है, ये राशन बैग है। अब भी हमारे दोस्त या कोई भी कंट्रीब्यूट करना चाहे तो आलमोस्ट ये 5000 के करीब ये बैग बन जाता है और 1 2 4 जिस तरह से लोग वो आकर वो अपने वो इसको पैसे देते हैं या ख़ुद जो राशन है वो यहाँ पर आकर डोनेट करते हैं, मलबूसात जो हैं वो दे देते हैं।
تو کل موجود ہے انشاءاللہ. پرسوں جو ہے یہ ہمارا قافلہ روانہ ہوگا اور فلڈ افیکٹڈ جو ایریا ہے کوشش کریں گے کہ جہاں پر ابھی تک یہ کوئی سامان وغیرہ نہیں پہنچ سکا یا لوگ جو ہیں ڈونر نہیں پہنچ سکے تو وہاں پر ہم جانے کی یہ کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی. کچھ ایریاز جو ہم نے مارک کیے ہوئے ہیں اور آپ سب کا بہت شکریہ تعاون کرنے کا. امید رکھتے ہیں آپ اسی طرح مزید ہماری رہنمائی فرماتے رہیں گے. اللہ حافظ.